एक बात हमेशा याद रखना, 2.5 अक्षर का शब्द होता है भाग्य, 3 अक्षर का शब्द होता है नसीब, 3.5 अक्षर का शब्द होता है किस्मत और 4 अक्षर का शब्द होता है मेहनत। इसलिए मेहनत से कभी पीछे मत हटिएगा। अगर आपकी किस्मत, आपका नसीब, प्रेम सब कुछ आपके साथ है और उसमें मेहनत का तड़का और लग जाए तो वाकई में जिंदगी बहुत खूबसूरत बन जाती है और आपको सफलता मिलने लगती है ना।